आपका नाम? रोजी मुर्मू। रोजी मुर्मू। आप कहाँ से? तलझारी। तलझारी मतलब साहेबगंज? साहेबगंज। साहेबगंज बिहार? नहीं, झारखंड। झारखंड। आज आए हो यहाँ पाकुड़ में, तो आपका क्या परेशानी था? परेशानी बहुत सारा था। आपका आपका और नस का। हाँ? नस का। नस का और आपका और सिस्ट बोलिए ना, बताइए। सिस्ट भी था, ठीक है। हाँ। तो अभी कितना दिन से क्या क्या यूज कर रहे हो अभी? 2 महीने हो गए। 2 महीने। हाँ। उससे पहले डॉक्टर फॉक्टर आप दिखाए? हाँ, दिखाए थे। फायदा हुआ था? नहीं। अभी आपको फायदा दिखा रहा है? कैसे अब कैसे लग रहा है? अभी ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है। तो आप क्या यूज किए? दवा। कौन सा दवा? ए वाला? तीनों। क्या क्या? रिएचरमेट, कैल्डिथ्री और रियोगालन, तीनों आप यूज कर रहे हो 2 महीने से। अभी कैसा लग रहा है आपको? अभी ठीक लग रहा है। अच्छा, बहुत अच्छा, कंप्लीट, एकदम कंप्लीट ठीक हो गया। तो जोर से बोलिए, जय रिएचर, जय रिएचर, जय नेचर। थैंक यू रिएचर, थैंक यू। थैंक यू रिएचर।